नमस्कार, मैं सोनू कुमार हेल्थ रेट में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हम जानने वाले हैं बलगम, सांस फूलना, दमा जैसी खांसी के बारे में। ये समस्या होती क्यों है, पहले ये जानेंगे। ये समस्या फेफड़ों में संक्रमण, दमा, पुरानी खांसी, धूल मिट्टी के संपर्क में आने से और शरीर में बने कमजोरी के कारण खांसी की समस्या बन जाती है। तो हमें इसके उपचार के बारे में क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। एक कंपोजिशन है लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, गेफेक्सिम एक्सपेक्टोरेंट। ये सिरप फॉर्म में आता है। इसमें लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट का मुख्य कार्य है फेफड़ों तक पहुंचने वाले हवा के रास्ते को आराम पहुंचाकर और उन्हें खुलकर सांस लेना आसान बनाता है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड बलगम को पतला करने और जमे हुए बलगम को तोड़ने का काम करता है। गेफेक्सिम एक्सपेक्टोरेंट छाती पर जमे बलगम को छाती से साफ करने में मदद करता है और बलगम को बाहर निकालने में आसानी पहुंचाता है। साथ ही इस दवा के साथ में एक कैप्सूल का कंपोजिशन है मल्टीविटामिन एंड मल्टी मिनरल्स। इसका मुख्य कार्य शरीर में होने वाले कमजोरी, विटामिन और अन्य पोषक तत्वों की पूर्ति करता है और शरीर को मजबूत बनाता है। तो जिनको भी ये समस्या सांस फूलने, दम घुटने, ज्यादा बलगम निकलने जैसी समस्या है, शरीर में कमजोरी है, वो इस दवा का सेवन करके अपने खांसी को जल्द से जल्द ठीक कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये दवा आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो। मिलते हैं अगले वीडियो, अगले उपचार के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।